गाड़ी कभी भी लोडिंग करते टाइम शांति वातावरण से काम करना चाहिए। ये सब रिक्शे का भाड़ा फोकट लग गया। नमस्कार दोस्तों, एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों अभी सुबह का 8 बज रहा है और पिछली वीडियो में आपने देखा था कि हम गाड़ी गोडाउन में लगा के आ गए थे और हमारी गाड़ी हो सकता है रात में भर दी हो या तो ना भी भरी हो। अभी हम जा रहे हैं और जाके देखते हैं, क्योंकि हमको थोड़ा सा लंबा सफ़र है और हमको मऊ जाना है गाड़ी लेके। और इंदौर सिटी पार करने में कम से कम 1.5 से 2 घंटे हो जाते हैं। या उसके बाद में बॉम्बे रोड मिल जाता है, हाईवे 4 लाइन। वो तो खैर 4 लाइन है, वहाँ कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, वो पकड़ के हम सीधे निकलने वाले। तो अभी हम चलते हैं सीधे गोडाउन और गोडाउन जाके देखते हैं हमारी गाड़ी लोडिंग हुई है कि नहीं हुई है, या आधी लोडिंग हुई होगी। हम उसको जाके फटाफट कंप्लीट करा के चलाते हैं, क्योंकि हमको आज दोपहर तक पहुंचना भी है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं गोडाउन और चल के देखते हैं कैसा क्या प्रोग्राम चल रहा है वहाँ पे। देखिए दोस्तों, फाइनली गोडाउन पे पहुँच गए और अभी तक हमारा गाड़ी भराया नहीं। चल के देखते हैं। कालू मदारी गाड़ी क्यों नहीं भरा अभी तक? रात भर से गाड़ी खड़ी है, अमरजीत से गाड़ी नहीं भराई है। बताओ क्या यार अमरजीत, यार तेरी शादी करके हम तो फंस गए। सही बताऊं तो दिमाग ही नहीं लगता तेरा कोई भी चीज में। हाँ नितिन भैया, केसीआर साहब, डीजल के पैसे दोगे ना अभी? ठीक है। देखिए दोस्तों, हाई पाप करके ये नतीजा होता है कि काफ़ी मशीन जो है वो गोडाउन पे छूट गई। तो हमको फिर रिक्शे से, कृष्णा भैया से के रिक्शे से हमको मशीन मंगाना पड़ रही रास्ते में। गाड़ी कभी भी लोडिंग करते टाइम शांति वातावरण से काम करना चाहिए। ये सब रिक्शे का भाड़ा फोकट लग गया। स्टार चौराहे पे गाड़ी खड़ी करके फिर मशीन चलाना पड़ रही है।
गाड़ी पर अभी लगाने ना। देखिए दोस्तों, फाइनली हम मऊ पहुंच चुके हैं और हमारी जो है गाड़ी भी खाली होना स्टार्ट हो गई है। और यहाँ गाड़ी खाली हो रही है, यहीं कहीं माल लगाना है हमको।